व्हाट्सअप गाइस। तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कैसे अपने कर्ली हेयर को स्टाइल करना है, वो भी सिर्फ 5 मिनट है। जी हाँ मेरे भाई, 5 मिनट में आप कैसे अपने हेयर को स्टाइल कर सकते हो, वो भी विदाउट यूजिंग एनी हेयर वैक्स, एनी हेयर डाई। तो गाइस विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम, सो लेट्स गेट स्टार्टेड। एक चीज़ याद रखना, मैं कुछ पहले अपने हेयर को ठंडे पानी से वॉश कर लेना है, और मैंने कुछ पहले ही मैंने वॉश कर रखा है तो मैं नहीं कर रहा हूँ। और गाइस उसके बाद आपको जो लेना चाहिए वो है हेयर स्ट्रेनर। गाइस इसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, आप जैसे इसको खरीद सकते हो। तो और एक चीज़ लेना पड़ेगा, वो है हमारा कॉम्ब, देख सकते हैं। इसकी मदद से मैं अपनी पूरी हेयर को स्ट्रेट करूँगा होगी और स्टाइल भी करूँगा। तो वीडियो को देखते रहिए। I am who I'm meant to be. I am who I'm meant to be. Over and out, again. My future needed clarity, so I could see how you react, how you react to me. So much differently. I am different. Every time that I look back, I see my fortune. Would you react to me? We are connected, so much differently. I am who I'm meant to be. I am who I'm meant to be. Over and out, again. My future needed clarity. आप देख सकते हो मेरा हेयर पूरा स्टाइल में हो चुका है। देख सकते थे पहले कर्ली था, बट अभी रिजल्ट जो है एकदम सुपर है, आप देख सकते हैं। एंड गाइस जो मैंने हेयर स्प्रे दिखाया और जो हेयर स्ट्रेनर है वो कोई स्पॉन्सर नहीं है गाइस। अगर इसको खरीदना चाहते हो नीचे लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स, वहाँ से जाकर आप इसको खरीद सकते हो। एंड गाइस मैं पहले से बता दूँ, पहले हेयर केयर करो उसके बाद हेयर स्टाइल, ओके? ये बात ध्यान से। तो इस वीडियो में अगर आप पसंद आए तो प्लीज़ जाके आपको सब्सक्राइब कर दो और लाइक कर दो और अपने दोस्तों से शेयर करो।